पहले तुम लोग ये वीडियो देखो। भाई साहब आई कांटेक्ट भी ये चीज है। अखियां तू ना मिलाना, छुप छुप के देखे जाना, मेरी जाना समझ जाना। देख ली। अब पता नहीं भाई क्या होता है, ये सेम वीडियो मैं ट्राई करता हूँ तो पता नहीं कैमरे को क्या हो जाता है, फेस को क्या हो जाता है, फिल्टर्स को क्या हो जाता है। अब मेरी देखो तुम एक बार। भाई साहब आई कांटेक्ट भी ये चीज है। अखियां तू ना मिलाना, छुप छुप के देखे जाना, मेरी जाना समझ। क्या ये चीजें आप लोगों के साथ भी होती है? अगर होती है तो कमेंट करके